वॉटसन, ठीक है, चलो चलें। जो एक एक्सपेरिमेंट के रूप में शुरू हुआ वो मुझे ले आया एक ऐतिहासिक खोज की दहलीज पर। अब अगर मैं क्रोमैटिक स्केल पर बजाऊं तो कोई ज्यादा प्रतिक्रिया नहीं दिखाती। तुम्हें पता है जो तुम पी रहे हो वो आइस सर्जरी के लिए यूज होता है। पर अब, और ये कमाल का है, अगर मैं एटोनल क्लस्टर बदलता हूं, वाह, वो उड़ने लगती है उल्टी सीधी दिशा में, सिंक्रोनाइज्ड घेरे में घूमती जैसे मिलिट्री का अनुशासन। वॉटसन, ये कमाल की खोज है। मैंने म्यूजिकल थियरी इस्तेमाल करके खलबली में शांति ला दी है। इन्हें तुमने इसमें डाला कैसे? बढ़िया सवाल है। एक एक को 6 घंटे से मैं इसी में लगा था। और क्या होगा अगर मैं इसे ऐसे करूं? क्या